अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अस्ताम सैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अस्ताम गोल। दोस्तों, आज हमारा टाइपिंग कोर्स का 7वां दिन है। हमने पहले 6 दिन कवर कर लिए हैं। आप में से वो बहन भाई जो इस वीडियो में फ़र्स्ट टाइम आए हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि पहले वो मेरी 6 दिन की वीडियोज़ जाकर देखें, ताकि आप एक सीक्वेंस के साथ आएँ और इस तरह से आपको टाइपिंग सीखने में आसानी होगी। मैंने आपको पहले 6 दिन में होम रो भी कवर कर दी, अपर रो भी कवर कर दी, लोअर रो भी कवर कर दी। ठीक है, तो आज 7वां दिन है। 7वें दिन में मैं आपको कुछ ऐसे वर्ड्स दूँगा जो कि इन तीनों रोज़ को कवर करेंगे। ठीक है, कुछ ऐसे वर्ड्स जो कि होम रो, अपर रो, लोअर रो इन तीनों रो को कवर करेंगे और आपने उन वर्ड्स की प्रैक्टिस करनी है। अब प्रैक्टिस कहाँ करनी है, कैसे करनी है, कितनी करनी है, ये सब मैं आपको बताऊँगा। लेकिन पहले मैं आपको कुछ वर्ड्स लिख देता हूँ, ठीक है, या मैं टाइप आपको कर देता हूँ। सबसे पहला वर्ड हैंड, फिर स्मॉल, फिर चेस्ट, वेरी, पेन, पेन, टाइम, अराउंड, hangs, lazy, sun, net, upon, rides, woman, moral, bird, man, habit, powers, borrow, narrow, catch, van, earns, school, college, village, certain, curtain, zebra, cutter, require, request, beside, बिफोर। ये थे हमारे कुछ वर्ड्स। ठीक है, आप इनका स्क्रीनशॉट लेकर रख लें। ठीक है, तो ये हमने कैसे टाइप करना है मैं नीचे आपको इनकी इंस्ट्रक्शन में लिख देता हूँ। इंस्ट्रक्शंस इंस्ट्रक्शंस आप ये नोट कर लें। नंबर 1 पे है टाइप 5 लाइन्स ऑफ ईच वर्ड। एक वर्ड की 5 लाइनें आपने लिखनी है। तकरीबन फ़ॉन्ट साइज़ आपका होना चाहिए 36। आपने उनका फ़ॉन्ट साइज़ रखना है और एक वर्ड की 5 लाइनें। नंबर 2 पे इंस्ट्रक्शन जो है वो आप नोट कर लें। आफ्टर दैट टाइप द अबव पैराग्राफ एट लीस्ट 10 टाइम। 10 दफ़ा आपने इसका पैराग्राफ लिखना है। ठीक है, और तीसरे नंबर पे है अवॉइड एक्सेसिव यूज़ ऑफ बैक स्पेस की। अवॉइड एक्सेसिव यूज़ ऑफ बैक स्पेस की मतलब कि आपने बैक स्पेस की को ज़्यादा यूज़ नहीं करना। ठीक है, आप इन इंस्ट्रक्शन का भी स्क्रीनशॉट लेकर अपने पास रख लें। ठीक है, मैं आपको वर्ड्स का भी कलर चेंज कर देता हूँ। यहाँ से आप कलर वाले ऑप्शन पे जाएं और यहाँ से कोई भी कलर सेलेक्ट कर लें। ठीक है, मैं ये सेलेक्ट कर लिया मैंने। अब टाइप कैसे करना है, मिसाल के तौर पर ये हैंड है। ठीक है, आपने इसकी 5 लाइनें लिखनी है। हैंड लिखा स्पेस दिया, हैंड लिखा स्पेस दिया, ऐसे करते करते 5 लाइनें आपने इसकी लिखनी है। फिर इसी तरह स्मॉल वर्ड है। ठीक है, आपने इसकी 5 लाइनें लिखनी है। स्मॉल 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 करते करते स्पेस भी बीच में देनी है। ठीक है, फिर इसकी 5 लाइनें लिखती करते करते आपने सारे वर्ड्स की 5-5 लाइनें लिखनी है। पूरी कर ली 5 लाइनें। उसके बाद ये हैंड से लेकर B4 तक आपने इस पूरी चीज़ को पैराग्राफ कंसिडर करना है। क्या पैराग्राफ आपने इस चीज़ को कंसिडर करना है और फिर इसको आपने 10 दफ़ा लिखना है। पूरे पैराग्राफ को 10 दफ़ा आपने टाइप करना है। ठीक है, और बैक स्पेस की का ज़्यादा यूज़ नहीं करना। कुछ लोग क्या होते हैं मतलब कि वो इस चीज़ में भी आप स्पीड ढूंढ रहे होते हैं। अभी आपकी प्रैक्टिस चल रही है भाई, स्पीड आपने अभी आपको स्पीड से कोई तलब नहीं। ठीक है, आप अपनी एक्यूरेसी ठीक करें। एक्यूरेसी इज़ इम्पोर्टेंट। ठीक है ना, तो बैक स्पेस का ज़्यादा यूज़ नहीं करना आपने, नहीं तो फिर आपको आदत पड़ जाएगी, तो फिर ये इतनी जल्दी जाती नहीं है। ठीक है, तो आपने टाइप कहाँ पे करना है, आप नोट पैड पे भी टाइप कर सकते हैं, वर्ड पैड पे भी टाइप कर सकते हैं, वर्ड MS ऑफिस पे भी टाइप कर सकते हैं, जहाँ आपका दिल करता है। ठीक है, आप टाइप कर सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। इस वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ वाले बेल के आइकन को लाजमी क्लिक करें, ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।